ख़ुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले ख़ुद खुदा बंदे से पूछे बता तेरी रजा क्या है जी सामकम नाजरीन मैं अब्बास खान हूँ और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे उम्मीद करते हूँ आप सब लोग ठीक होंगे जैसे कि मैंने एक शायर पढ़ा है तो आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि आज हम किस जगह पर आए हुए हैं आज हम आए हुए हैं हज़रत है इकबाल रहाम के मज़ार पे आपका सब लोग इस बारे में जानते होंगे कि आप इनका मज़ार लाहौर में बादशी मस्जिद की जो मेन एंट्रेंस है उसके बिल्कुल साथ वाक़ हुए इनके एक साइड पे बादशी मस्जिद है और इनके जो सामने है वो हमारा लाहौर फोर्ट है जो हम सब ने तकरीबन देखा हुआ होगा अब अलामा इकबाल की हिस्ट्री आप सब लोग मुझसे बेहतर जानते होंगे सब ने पढ़ा है सबको पता होगा लेकिन इनकी एक शॉर्ट सी हिस्ट्री जो है वह आप लोगों को बता देता हूँ अलामा इकबाल की जो पैदाइश थी वो नौ नवंबर अठारह सौ सतर को सियालकोट में हुई थी और उनकी जो वफात है वो इक्कीस अप्रैल उन्नीस सौ अठत्तीस को साठ साल की उम्र में लाहौर में हुई थी आप फारसी के और उर्दू के बहुत बड़े शायर थे आप मुफ़िर पाकिस्तान और कहा तो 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 जाता था मुसलमानों में से आप सबसे पहले शख्स थे जिन्होंने एक आज़ाद ममलिकत का मुसलमानों के लिए बरे सगी ख़्वाब देखा था और बाद में वही ख्वाब जो तबीर हुआ और एक हमें नया मुल्क मिला जिसका नाम पाकिस्तान है जिसकी बुनियाद मोहम्मद रसुल्ला पे आ, रखी गई थी इनकी जो तालीम है वो उन्होंने अपने डिफरेंट इंस्टीट्यूट से हासिल की थी उसमें स्कॉच मिशन कॉलेज है गवर्नमेंट कॉलेज है यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज है यूनिवर्सिटी ऑफ म्यूक है आपने बहुत सारी किताबें भी राइट की थी मैं जो आपको रिकमेंड करूँगा अगर लाजमी पर इसमें से जो टॉप है वो बॉग दरा है तराना मिली है द सीक्रेट ऑफ सेल्फनेसेस है और आपने फारसी के अंदर भी काफ़ी अपनी शायरी की है अल्लामा इकबाल अपना जो रूहानी उसाद है वो मौलाना रूमी को मानते थे और इसलिए उनकी जो एक एजाजी कब्र है वो मौलाना रूमी के दरबार के साथ भी मौजूद तहरीक पाकिस्तान में आपका किरदार बहुत ज़्यादा था आपके एदम मोहम्मद अली जनाह के साथ हर मौके पे मौजूद रहे और हर जगह आप उनके साथ मौजूद रहे आपका 1930 में दिया गया ख़ुबालबाद तारीख में हमेशा सुनहरी हरूफ़ में लिखा जाता है मैं आप सब लोगों को रिकमेंड करूँगा कि आप ले एक दफ़ा ज़रूर हमारे कौमी शायर शायर मशरक़ हज़र मोहम्मद इकबाल की कब्रवर पर ज़रूर जाए वहाँ पे फ़ातिह करें और इनकी जो रेजिडेंस जवैेद मंजिल आप वहाँ भी विज़िट करें वहाँ आपको काफ़ी इन्फॉमेशन मिलेगी अलाम इकबाल रहमतल्ला की ज़िंदगी के बारे में उनके आख़्रयाम के बारे में उनकी पोइटरी के बारे में आप एक दो तो जवैद मंजिल को भी ज़रूर विज़िट करें अब तक इतना ही अपने और अपने चैनल का ख्याल रखिएगा और अगर आपको हमारा कंटेंट हमारी वीडियोज़ अच्छी लगें और पसंद आएँ तो आप इनको अपने फ्रेंड्स के साथ लाजमी शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमें भी सपोर्ट मिलती रहे और अगर आपकी कोई सजेशन हो तो आपने उसको कमेंट्स बॉक्स में हमें ज़रूर बताना है अल्लाह हाफि